पिछली बार की तरह आज हमारे एक और पैरेट मर गया। देखेंगे बेबी है। गर्मी बहुत थी, इसकी वजह से इसके माँ बाप। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? तो उम्मीद चैनल से आप सब खैर होंगे। तो पिछली बार की तरह आज हमारे एक और पैरेट मर गया। देखेंगे बेबी है। गर्मी बहुत थी, इसकी वजह से इसके माँ बाप ने खरीद तो खाई, लेकिन फिर भी इसकी डेथ हो गई है। अब हम इनको बचाएंगे। तो अब मैं इसको दफना कर डालना है, तो चलिए अब हम चलते हैं अपने घर। अब मैं उसको दफना करके आ गया हूँ। अब मैं उसकी कब्र पर अभी पानी छीट कर आना, उसकी कब्र पर पौधा लगा के आना। अभी मैं थोड़ी देर तक वो भी काम पूरा कर दूँगा। अभी के लिए ना।